हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल बेस्ट हेल्थ इंडिया। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बच्चे के बुखार, सर्दी, खांसी दूर करने के लिए ट्रीटमेंट बताऊंगा। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो स्किप करके ना देखें, क्योंकि आप वीडियो स्किप करके देखते हैं और फिर जो सवाल आप हमसे करते हैं उसका जवाब हम अवेलेबल वीडियो दे देते हैं। फ्रेंड्स, अगर बच्चे को सिर्फ बुखार है तो प्लेन पैरास्टामोल यानी कालपोल या डोलो सिरप दे सकते हैं। अगर बुखार छूट जाए फिर हो जाए तो आप पैरास्टामोल के साथ एंटीबायोटिक सिफेक्जिम या अमोक्सिसिलिन पोटेशियम कार्बोनिक एसिड दे सकते हैं। अगर बच्चे को सिर्फ सर्दी खांसी हो तो सर्दी खांसी दूर करने के लिए जो है बच्चे को कफ सिरप देना है तो ब्रोमहेक्जिन वाली कफ सिरप देना है, ठीक है, क्योंकि वेट कफ में काफ़ी अच्छे रिस्पॉन्स है ब्रोमहेक्जिन का। और एंटीबायोटिक देते हैं तो एंटीबायोटिक सिफेक्जिम या अमोक्सिसिलिन पोटेशियम दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। विटामिन सिरप जो है पॉलीविन एसएफ सिरप भी देना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर बच्चे को बुखार, सर्दी, खांसी तीनों एक साथ है तो फिर जो है प्लेन पैरास्टामोल ही उपयोग होगा और इसके साथ में आप जो है एंटीबायोटिक सिफेक्जिम या अमोक्सिसिलिन जो आपको बताए हैं वही देना होगा और इसके साथ में जो है विटामिन सिरप भी देना होगा और न्यूबुलाइजर से जो है आपको भाप भी देना होगा, क्योंकि सर्दी खांसी में कभी कभी क्या होते हैं बच्चे का जो है नाक बंद हो जाते हैं और बच्चे सांस लेने में काफ़ी दिक्कत होते हैं, इसलिए न्यूबुलाइजर से भाप देना बहुत ज़रूरी है। अगर बच्चे को सर्दी खांसी है फिर भी आपको भाप देना ज़रूरी है, क्योंकि भाप देने से क्या होगा बच्चे का जो श्वास नली है वो फ्रेश होगा। दोस्तों, न्यूबुलाइजर का उपयोग आप जो है बच्चे में दो मौसम में कर सकते हैं। एक बरसात के मौसम में जो कि जून, जुलाई, अगस्त में होते हैं और एक जो है ठंड के मौसम में जो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च तक रहते हैं। इसमें आप उपयोग कर सकते हैं न्यूबुलाइजर से भाप देने के लिए। बाकी दोस्तों, बच्चे को जो है सर्दी खांसी हो तो अधिकतर बच्चे को वेट कफ ही होते हैं, तो इसलिए जो है कफ सिरप लेने वक्त ध्यान में रखना होगा या बच्चे का उपचार करने के टाइम में बच्चे को ध्यान में रखना होगा। इसलिए आपको जो है ब्रोमहेक्जिन वाले कफ सिरप देने हैं और आपको न्यूबुलाइजर से बच्चे को सुबह शाम भाप भी देने हैं कम से कम 3 दिन तक। फ्रेंड्स, आप लोगों के मन में एक सवाल आते होंगे, अगर ये सभी मेडिसिन से सुधार नहीं हो तो क्या मेडिसिन चेंज करना होगा? हाँ, ज़रूर करना होगा, लेकिन कुछ बातों को ध्यान में रखकर, क्योंकि कभी कभी बच्चे को सर्दी खांसी होने पर या बच्चे को सही से देख रेख परहेज न होने पर बच्चे को निमोनिया हो जाते हैं और ऐसे स्थिति में बच्चे का इलाज करना थोड़ा मुश्किल होता है। बुखार, सर्दी, खांसी ही है और निमोनिया का लक्षण दिखाई नहीं देते हैं तो सिर्फ जो है एंटीबायोटिक चेंज करना होगा, जैसे सिफेक्जिम सिरप के जगह एजिथ्रोमाइसिन सिरप दिया जाता है। फ्रेंड्स, कभी कभी जो है स्थिति के अनुसार एंटीबायोटिक इंजेक्शन का भी उपयोग किया जाता है। एंटीबायोटिक इंजेक्शन में जैसे सेफ्ट्रिएक्सोन और सल्बेक्टम एक साथ आते हैं। ये इंजेक्शन आप बच्चे को 1 साल से 5 साल तक के बच्चे को 375 mg दे सकते हैं, लेकिन सेल्फ ट्रीटमेंट नहीं होना चाहिए। दोस्तों, सर्दी खांसी में पूरे शरीर, खासकर पैर के तलवे और हाथ के तलवे, छाती, पीठ, गले में मालिश करना चाहिए बच्चे का। दोस्तों, मालिश के लिए आपको लेना होगा सरसों का तेल और लहसुन तथा अजवाइन। ये सभी को हल्के आंच में थोड़ा गर्म करके उसके बाद तेल को थोड़ा ठंडा होने दें। हाथ से फिर बच्चे का जो है छाती, पीठ, फिर गले, तलवे में मालिश करना है। दोस्तों, बच्चे के माँ को जो एक बात और ध्यान रखनी चाहिए, अगर बच्चे छोटा है तो सिर्फ माँ का ही दूध ही पिलाएं, अलग से कोई भी फार्मूला
या दूध न पिलाएं, क्योंकि माँ का दूध बच्चे के लिए 100% बेस्ट होते हैं और बीमारी दूर करने में काफ़ी मदद करते हैं। इसलिए कोशिश करें बच्चे को जो है माँ का दूध ही पिलाएं। अगर बच्चे आपके बड़े हैं तो उसे आप ड्राई फ्रूट खिलाएं, जैसे काजू हो गया, छुहारे हो गए, खजूर हो गए और केला, कोई भी फ्रिज का सामान न खिलाएं। फ्रेंड्स, कोई सवाल हो मन में कमेंट ज़रूर करें, रिप्लाई हम ज़रूर देंगे। और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और जाते जाते अपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।